इम्तियाज है, इम्तियाज सर वेट। ये बोल रहे यार रंजीत आगे खड़ा है तो चिल्लाना थोड़ा। अच्छा सेल्फी लेने यार रंजीत के साथ। The plan for tonight is to launch the next song and very excited. We have released one song before and that was called Radha. This one I think is already out. It's the name is already out. It's called Beech Beech Mein and film ke bhi beech mein ye gana aata hai. So I'm like looking forward to seeing how people respond to this song. एक्चुअली हो ये क्या कि प्रियंक जो है यहाँ पे वो मेरे दोस्त हैं और दिस प्लेस इज कॉल्ड तमाशा विच आई लाइक द नेम ऑफ द प्लेस इज वेल सो इट बिकेम द अप्रोप्रिएट प्लेस फॉर अस टू लॉन्च अ सॉन्ग विच इज बेसिकली अ न्यू डिस्को क्लब काइंड ऑफ अ सॉन्ग So it was appropriate that we launched it at a club and we are very happy to launch it at Tamasha. बहुत खुशी की बात है कि लोगों में एक पॉजिटिव रिएक्शन है हमारे प्रोमोस का हमने ट्रेलर स्टार्टिंग में लॉन्च नहीं किया था हमने मिनी ट्रेलर्स लॉन्च किए छोटे छोटे आज पांचवा मिनी ट्रेलर कल के दिन में आउट हुआ था तो लोगों का रिस्पांस अच्छा है छोटे पैकेट्स ऑफ एंटरटेनमेंट हैं जिससे फिल्म का एक अच्छा सही अंदाज़ा मिल रहा है लोगों को मेरे ख्याल से अभी तक तो सब कुछ पॉजिटिव है उम्मीद करता है करते हैं कि आगे भी पॉजिटिव ही रहेगा अच्छा ओके Well, to be compared to Mr. Yash Chopra is both a matter of unbelievable pride, but also a matter of a little embarrassment and humiliation because in my own eyes, I stand nowhere in comparison. I would never say that I have any quality that resembles Mr. Yash Chopra because for me, he is just a huge legend. And I think just my name taken in the same sentence as Yash Chopra, It will make my family very proud of me. Well, it was the greatest experience to work with Shahrukh. He is the most gracious, funny, passionate person, filmmaker, friend that one can hope for.
it's his kindness that the film has turned out very well. And I'm very, very happy that after all I got a chance to work with the Shahrukh Khan. I hope that I have been able to justify the huge talent and the huge resource that that man is. Anushka, I have been an admirer of for a long time. I was waiting for the day that I could work with her, and now I have. And it's only very good she's not here, because I can praise her freely. I am very, very excited, very, very almost nervous about the prospect of Jagga Jasoos. I'll be there first day, first show to watch Jagga Jasoos, and I wish everybody does, because this is just the most hugely talented film director and actor coming together. I'm very excited about Jagga Jasoos. Thank you, sir. Thank you. देखिए, मुझे लगता है कि सेंसर बोर्ड को ऑब्वियसली अपना काम करना होता है. वो जब हमारी फिल्म देखेंगे तो शायद उनको कोई ऐसी आपत्ति नहीं होगी. इसके अलावा कुछ बोलने को है नहीं मेरे पास. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. Understand, this is called pub crawling and not hopping. Hopping, I mean, I'm very with it. So the idea, it's actually in the movie the song comes when Harry and Sejal, we start celebrating in pubs and karaoke bars and nightclubs on our own, very few people around. So it's like a party of a couple. So our team thought, if we go to pubs and if we go to nightclubs and even areas where people lounge, it will be nice, and it's like a club song, I think, you know? Yeah. It's like a club song, Beech Beech. Anushka, kaisa gana hai kuch aap?
मैं क्या करूँ बताओ सो लाइक शाहरुख सेड इट्स अ सॉन्ग वेयर दीज टू कैरेक्टर्स हैरी एंड सेजल आर बॉन्डिंग विद ईच अदर एंड इट्स रियली फन क्योंकि ज़्यादा लोग हैं नहीं जहाँ जहाँ पे ये लोग यू नो साथ हैं लेकिन दे सो हैप्पी इन ईच अदर्स कंपनी इतने कंफर्टेबल हैं एक दूसरे के साथ कि दे मेकिंग द मोस्ट ऑफ वेयर एवर दे आर सो देयर इन अ प्लेस वेयर द पार्टी इज ऑलमोस्ट एंडिंग लाइक इन अ बार इट्स ऑलमोस्ट नोबडी इज देयर एंड ही स्टार्ट सिंगिंग यू नो एट अ कैरियोके बार एंड देन बोथ ऑफ देम जस्ट स्टार्ट जैमिंग देयर एंड दे हैविंग अ ग्रेट टाइम so it just kind of shows how good they are together like when they're together they have so much fun that they don't need anything 24 days to go we will see more often of you this first time you've come true, actually. That's what I was saying Imtiaz also please give her a round of applause first time all viewers are there actually I was shooting for my film Pari as you know so I was busy with that and now I'll be here for the promotions and yeah I'm happy that all three of us are together finally साथ साथ कोई झगड़ा नहीं हुआ हाँ मैं वही बता रहा हूँ इसलिए ये जिसने जैसे पूछा तो बड़ा मतलब कुछ कुछ आप बहुत अच्छे लग रहे हो दोनों ब्लैक पूरे मतलब फ्लेवर है पूरा आज के और एक्चुअली जो गाना है ना वो इस बात का प्रतीक है इस बात का प्रतीक है कि कभी कभी रिलेशनशिप ऐसा होता है जो फाइनल नहीं होता हमको खुद नहीं मालूम होता कि क्या रिलेशनशिप है वो बीच बीच में होता है ना यहाँ का होता है ना वहाँ का होता है सो द होल सॉन्ग इज लाइक दैट सो आई थिंक पीपल विल रिलेट इंडियाज ने कपड़े बदल लिए हैं वो आ सकते हैं एंट्री ऑन द रैंप ही इज अ मॉडल साइज वाइज आई थिंक इज अ मॉडल इज अ मॉडल तो मॉडल आप बीच में तो तुम ही रहोगे इसमें आप बीच बीच में ये बीच बीच में हमारी डायरेक्टर अनुष्का वो एक ट्विटर पर आपने एक वो आप अभी अभी आप आपको समझाने के लिए मैंने किया है तो आप समझ के फिर कल मुझे बता देना ऐसा है कि कुछ समझा ही नहीं हाँ तो बस अभी आप समझ जाओगे थोड़ा और सोचो फोकस आपकी लेग की प्रॉब्लम होने लगता है बढ़ गई इसलिए यार वो बढ़ नहीं रही है वो लगती है मुझको जब मुझे लगता है मैं कोई क्लब में जा रहा हूँ तो ये फिर मुझसे कहेंगे डांस करो बिकॉज आई एम सच अ गुड डांसर तो मैं रेडी रहता हूँ इसके लिए कि कभी भी आई कैन शेक अ लेग इसलिए Shahrukh, could you narrate some interesting anecdotes from your life when it comes to club hopping and stuff? Something that happened before? Because you do that so much. मैं अभी अनुष्का को यही बोल रहा था कि मैं इतने क्लब्स वगैरह में गया नहीं हूँ यार जब मैं दिल्ली में था तो इतना एंट्री नहीं मिलती पैसे ही नहीं थे उतने करने को और फिर यहाँ पे आके मैं स्टार बन गया तो गया ही नहीं ज़्यादा जितनी भी मैंने क्लब हॉपिंग की है मुझे इम्तियाज ने कराई यूरोप में एक्चुअली ही इज द राइट पर्सन टू आस्क दिस क्वेश्चन ये सबसे ज्यादा करते हैं हम तीनों के बीच में क्लब्स में लेके जाता हूं बोलिए सर बता दो मेरी क्लब में बहुत ज्यादा सक्सेस है और मैंने चाहा था कि मेरे एक्टर्स को भी वो सक्सेस मिल जाए थोड़ी बहुत जो कि शायद मिली है और ये आइडिया इन्हीं का है कि हम क्लब हॉपिंग करें Well, Pritam, actually, I've been working for much longer, much yeah. before I worked with Rehman sir as well. And I think like how you have different actors for different movies, you can and should also have the option of having different music directors, whoever is more suited to that kind of film. It's like, it's not as though I'd not have worked with Pritam anyway. I love working with him. And all of us, I think, love yeah. working with Pritam. So very excited, very happy about the way we've worked. Hope you are happy too when you hear everything. And Shahrukh and Anushka, Imtiaz Ali ki t-shirt ke baare mein janna chahiye. Kaisi lagi aapko ye t-shirt agar koi bata sake? Ye inhone hi diye. Humne to diye hai, humko kya lagi? Inhone mujhe diye. वो तो आपको मुझसे पूछना चाहिए कि मुझे कैसे लगे हमारे जो डायरेक्टर है ना वो बहुत बेसिक सिंपल इंसान है तो कभी कभी पहनने को कपड़े भी नहीं होते इनके पास तो हम इनको कपड़े दोनों ला कर देते हैं अगले फंक्शन में आप अनुष्का देंगी जिसमें मैंने दिया तो जो भी जा रहा हूँ वो बिल्कुल एकदम फकीर टाइप आदमी है और इन्होंने यही पहना होगा टिल आई डोंट गिव हिम द नेक्स्ट टी शर्ट टी शर्ट जब तक ये नहीं देंगी आने वाली तो यही पहनते रहेंगे आई थिंक एक्चुअली ये आइडिया जो था कि हम लोग ऐसे छोटे छोटे ट्रेल्स यू नो फिल्म के जिसमें आप कैरेक्टर के बीच में जो बातें चल रही हैं जिस तरह से वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं आप उनको ज़्यादा जान पाए आई थिंक ये बहुत सही आइडिया था बिकॉज
it was very difficult. In fact, I remember once I asked him also that how would you ever cut a trailer for a film like this, because there's so much that's there in this movie that maybe you can't say it all in that much time, you know. And you can say a lot in these five, six, how many are we doing? We've done five so far. Five. And you still have so much more to discover when you watch the film. So I think it was a good idea, and I'm very happy that people are really responding to it very well and enjoying the two characters. यार मैं उस दिन भी आपको बता रहा था एक्चुअली हम द गुड पार्ट अबाउट मार्केटिंग नाउ इज कि यू गेट अ फीडबैक आपसे मिलता है लोगों से मिलता है सोशल मीडिया में मिलता है अभी मैं दिल्ली में था तो दोस्त लोग मिले उनसे मिलता है सो यू कैन चेंज योर मार्केटिंग और मैसेजिंग अकॉर्डिंग टू द फीडबैक यू गेट तो हम लोग ऐसा ही करते हैं जो हमारी पूरी टीम है ऑब्वियसली हेडेड बाय इम्तियाज एंड हिज टीम ऑफ पीपल हु नो द फिल्म बेस्ट कि हम हर हफ्ते के बाद साथ में बैठते हैं और वो चार पाँच घंटे में डिसाइड करते हैं कि अगले दिन अब क्या करें सो ऐसे ही चलता रहेगा सिलसिला और बहुत ज़रूरी था कि हैरी और सेजल को लोग पहचान जाए मैं यही कहूँगा कि जैसे लोगों ने वोट किया है वैसे ही लोग फिल्म देखने आ जाए उससे ज़्यादा आ जाए देखने के लिए वही हमें बहुत खुशी और मैंने पहले भी कहा कि आई थिंक शायद कॉन्टेक्स्ट में कोई वर्ड्स सुने हम CBFC की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं वो हमारा महकमा है उनके थ्रू हर फिल्म को जाना होता है दे आर डूइंग देयर जॉब वी शुड डू आर जॉब बट हैविंग सेड दैट आई थिंक इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द फिल्म आई डोंट थिंक देयर इज एनीथिंग ऑब्जेक्शनेबल और एक्चुअली यहाँ पर यही बात करने आया था अच्छा क्या तुम्हें पूछ लिया आज मैं आप सबको एक घंटा GST के बारे में खान साहब इधर खान साहब
दिख ही नहीं रहे।